हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। तो गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैंने अभी कौन सा मोड लगाया, गेस करो गाइस। वुल्फ लगाया है गाइस, लोन वुल्फ। वो भी क्या रैंक भाई, रैंक लॉन वुल्फ रैंक। इस बंदे ने मेरी चहती गन ले ली। भाई सुबह से तब भी पर हेड लगता है भाई तुम्हारे भाई का। थारे भाई का तब भी पर हेड लगेगा जब तक तुम्हारा भाई गेम खेलेगा। यो जोगिंदर, तारा भाई जोगिंदर आज इतने हेडशॉट मारेगा, तो फिर सच्ची ना होगी। डबल पचका, डबल बैरल, ये MP40। गाइस इस बंदे को जीरो कराएंगे गाइस। इस बंदे को जीरो से हराएंगे गाइस। वो ये बंदा बहुत चला इससे भी खतरनाक है। इससे बात है, ये बंदा गेम काट के भाग गया गाइस। एक तो फट गई इसकी गाइस। चलो बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस। अभी हमने फर्स्ट गेम खेला था गाइस। तो जाइए गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन जरूर से दबाइए, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए हर जगह, अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को भी। ऐसी बात नहीं, जो फ्री फायर खेलता है सबको शेयर करो। चलो गाइस, मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। प्लीज़ गाइस लाइक टारगेट कंप्लीट कर दो प्लीज़। आप लोग कितना कम लाइक टारगेट दिया, कंप्लीट कर दो।